माय चैनल एजुकेशन। तो कैसे हो गाइस? आई होप कि आप सब सेफ हो और अपने घर में हो। तो मैं जो हूँ आज आप सबके सामने जो है एक नया चैलेंज करूँगी। और ये जो है मैंने इस पर बहुत सारी वीडियो वैसे बनाई हुई हैं, बट इसमें मैं थोड़ा ट्विस्ट के साथ करूँगी। और मैं जो हूँ इस स्पाइसी मैगी के साथ जो है मैं बग चैलेंज करूँगी, जिसकी मुझे रिक्वेस्ट आई है। तो मैंने सोचा इसको साथ में करती हूँ। तो इसीलिए जो है मैं इस कोल्ड ड्रिंक के साथ, जो कि बहुत ज़्यादा भरा हुआ है, इतना तो मैं ख़त्म नहीं कर पाऊँगी, बट इसको जो है मैं एक ग्लास में डाल करके इसको जो है मैं यूज़ करूँगी। तो चलिए गाइस, मैं बातों में बिना टाइम वेस्ट किए हुए इस चैलेंज को स्टार्ट करती हूँ एंड देखती हूँ क्या। तो देखिए गाइस, इसको मैंने जो है ग्लास में डाल लिया है और अब जो है मैं स्टार्ट करती हूँ। बहुत ज़्यादा स्पाइसी है। उफ। बहुत ज़्यादा स्पाइसी है। बहुत ज़्यादा स्पाइस। थोड़ा सा आप लोग भी ट्राई कर लो गाइस, मेरी इतनी स्पाइसी मैगी। तो मुझे ठिकाने नहीं है। बहुत ज़्यादा ही स्पाइसी है। इतना तीखा फिर तो किसी को भी हिचकी आ जाएगा।
ज़्यादा स्पाइसी है। जल्दी से मैं कोल्ड ड्रिंक आती हूँ। Okay. Oh my God, बहुत ज़्यादा ही स्पाइसी लगता है। तो आई होप गाइस कि आप हिकअप्स चैलेंज जो है पसंद आया होगा। मैंने सॉरी, एक तो हिचकी और दूसरा ये ढकार। ओ माय गॉड, कॉम्बिनेशन इज सो डेंजरस फॉर मी। तो आई होप गाइस कि आपको ये मेरा चैलेंज पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ गाइस मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसके अलावा अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट होगी तो वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं एक एक करके आपकी रिक्वेस्ट को पूरी करूँगी। फिर तो चलिए गाइस, फिर मैं मिलती हूँ एक नए वीडियो और एक नए चैलेंज के साथ। बाय बाय। और इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, प्रेस द बेल आइकन। बाय बाय ऑल।